हेलो दोस्तों, आज मैं रास्ते से जा रहा होता हूँ, अभी कुछ गिरा हुआ दिखता है। उठा कर देखने पर ये तो बिल्कुल अच्छी घड़ी है। ये तो घड़ी बिल्कुल नई दिख रही है। चलिए इसको फटाफट लेकर चलता हूँ अपने स्टूडियो में। ये घड़ी का भी साइड पिन टूटा है, तभी किसी का गिर गई होगी। इसका भी साइड पिन लगाने के लिए मैं अपने पहले वाला घड़ी का साइड पिन निकाल कर लगा लेता हूँ। इतने मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, 1 लाइक तो बनता है। ये घड़ी हमारी पुरानी वाली घड़ी से अच्छी दिख रही है। चलिए फटाफट साइड पिन लगकर हो गई तैयार। अब मैं इस घड़ी को पहन कर देखता हूँ।